यार पूरी ताकत इधर उधर बिखर जाएंगे। आई डोंट ट्रस्ट यू। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल श्वेता किरोला व्लॉग्स। और अभी बज रहे हैं दिन के 3 और यहाँ पे हो रहा है हमारा लंच। और देखो लंच में कौन है। लंच में मम्मी है, कुन्नू तन्नू दोनों की छुट्टी है आज, तो दोनों लंच कर रहे हैं साथ में। और तन्नू के लिए आज स्पेशल दाल बनाई है हमने। कौन सी दाल बनाई है तन्नू? भटकी चुड़खानी। और जो कि कुन्नू को खास पसंद नहीं है, पर मजबूरन आज उसे खानी पड़ेगी। भटकी चुड़खानी कैसी होती तुमको? बढ़िया। मेरे अच्छी लग रही है। मैंने अच्छी बनाई है, मम्मी अच्छी बनाती है। ये फंस गया सीएम, इसे पार्टी की मीटिंग समझ के फंस गया। दोनों को बैलेंस बना के चलना है। दोनों बढ़िया बनाई है। हाँ, क्योंकि मम्मी का नाम होगा तो भाभी बुरा मान जाएगी, भाभी का नाम होगा तो मम्मी बुरा मान जाएगी। हमें ना बड़े हो गए, बैलेंस बना के चलना पड़ता है। ठीक है। घी दूं क्या इसमें थोड़ा? तब ज्यादा टेस्टी हो जाती है। टेस्टी हो जाएगी। थोड़ा घी देती हूँ। कुन्नू ने भी ले लिए यहाँ पे चुड़खानी। पहला वाइट। नो कमेंट्स। ऐसे हालात में बेहतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले। तो कोई बात नहीं, बाकी 2 पर्सन है जिनकी फेवरेट है, हाँ। तो बड़े मजे से खा रहे हैं। मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, बहुत और लहसुन। मुझे भी अच्छी लगती है। अब तो हम खा ही लेते हैं, हम भटके लिए कभी नहीं बोलूंगी मैंने। नमक ये तो जितना थोड़ा मतलब पतली से मतलब थोड़ी गाढ़ी सही लगती है। हाँ, हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है ना ये। एक तो भट्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, फिर ये आजकल सर्दियों में गर्म भी होती है, तो आजकल जो भी इसे खाता है उसके लिए बढ़िया है ना, ठंड भी। तो अभी हम जा रहे हैं लकड़ियाँ और कोयले लेने, क्योंकि अभी हम जलाएंगे आग, क्योंकि आज बिल्कुल भी धूप नहीं पड़ी, तो हमारा मन हो गया लकड़ियाँ जलाने का। और ये आइडिया मेरा था गाइस। ये आदमी बिल्कुल आलसी है, ये अभी मना कर रहा है, कह रहा है कि शाम को जलाएंगे, अभी नहीं जलाना, अभी बैठ जाते हैं। ये बहुत आलसी आदमी है, बहुत आलसी है। चाची कहाँ जा रहे हैं हम लकड़ियाँ लेने के लिए? यही पास में एक शॉप है, हमने सोचा पैदल पैदल चल लेते हैं। हाँ। थोड़ी वॉक भी हो जाएगी और फिर हमारा टाइम पास भी हो जाएगा थोड़ा। तो अभी हम आ गए थे यहाँ पे लकड़ियाँ लेने के लिए, और 1 किलो में इतनी आ रही है, 4 किलो ले लेते हैं, 4-5 किलो। ये 2 किलो और वो 2 किलो, ये 3 किलो ले लेते हैं। छोटी वाली 3 किलो ये 3 किलो। और दिन के भी काम आ जाएंगे ना फिर। यार पूरी ताकत इधर उधर बिखर जाएंगे। लग जाएगी? नहीं लगेगी। आ जाए तो मेरा काम बन गया। बुला लिया करो आंटी पार्ट टाइम इन्हें, शाम को आ जाते हैं ऑफिस से, फिर 2 रुपए दे देना घंटे के हिसाब से। अरे मैं कहता हूँ चुप हो जाओ। तुम लोग जिस पर चिल्ला रहे हो असल में कौन है वो जानते भी हो?
आग लगा दी आग लगा दी आग लगा दी आग लगा। तो कुन्नू ने लगा दी यहाँ पे आग और यहाँ पे लगा दिए सीख कबाब। कौन कौन से सीख कबाब है ये? एक तो हैदराबादी है और एक मटन है। अच्छा, एक चिकन हैदराबादी और एक मटन यहाँ का उत्तम नगर का। A few minutes later. क्या हुई? कट कर देना कट कर देना। क्या हो गया कुन्नू? क्या हो गया इन्हें? नए हो गए। नए हो गए? अंदर जाके और नए हो जाएंगे। सच में आग लगा दी, आग लगा दूंगा। कैसन बा? बढ़िया हो रहे हैं तो। अच्छे हो रहे? सही बना दिया ना कुन्नू ने ये। कैसे हो रहा है तन्नू? जैसा कि आपको कलर दिख रहा है, बहुत स्वादिष्ट। तो अब हम बारबेक्यू अंदर ले आए थे और हमने बज रहे हैं 9 और हमने कर लिया है यहाँ डिनर। और डिनर के बाद हम डिजर्ट की जगह कर रहे थे मूंगफली मंचिंग और ये क्या कहते हैं इसे, गज्जक, गुड़ की पट्टी। और कुन्नू तुमने कर लिया डिनर? हाँ मैंने कर लिया। चुड़खानी बची है थोड़ी, खाओगे? कौन कहाँ लगाया फोन? आपका क्या नाम है? हमसे क्या काम है? आपके पास नंबर आया कैसे? तो कुन्नू का मतलब ना है। 30 को आ रही है हमें। बस सारे ट्रेनिंग सारे ये पता नहीं अभी। हल्द्वानी से आ रहे हैं। बाकी से आ रहे। तो तन्नू कितने कपड़े रखे हैं फिर मम्मी के लिए? अभी तो कुछ नहीं रखे हैं, मुझे मम्मी आएगी तो तभी देखेंगे। बाबा धोने के लिए। ये कैमरे में बोल रहा है कि कुछ नहीं रखे। अभी दिन में बोल रहा था कि मैंने बहुत दिनों से मम्मी के लिए कपड़े जमा करके रखे हैं, पर वो तो धोने के लिए। और मैंने कहा चद्दर बदल ली, कह रहा नहीं चद्दर बदलूंगा तो फिर पुरानी चद्दर धोनी पड़ेगी। मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई यार। क्या कर रहा है क्या कर रहा है क्या कर रहा है? और तन्नू फिर कल कॉफी पीने आता है तुम्हारे घर, ठीक है? आ जाना पक्का, सब आएंगे हम। गैस बना ली तूने, यहाँ मोमबत्ती से बनाएगा। तो चलो अब इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। तो आज के ब्लॉग की एंडिंग करेंगे मम्मी, तन्नू और कुन्नू। तो मम्मी क्या करना है? हाँ भाई ब्लॉग को हाँ इसको लाइक करना है और आगे बच्चे बताएंगे क्या क्या करना है। कमेंट या रिव्यूज एंड डू शेयर इफ यू लाइक इट। सब्सक्राइब कर देना अगर वीडियोस अच्छी लगती है, और नहीं लगती तो प्लीज कर देना। तो और भी ज्यादा गरीब हूँ। शेयर जरूर करना हमारी वीडियो और कमेंट में बताना कि हम वीडियोस कैसी बना रहे हैं और हमें क्या क्या करने की जरूरत है अभी। और बाय, गुड नाइट।